तेरे कदमों में ये सारा जहां होगा एक दिन। माँ के होठों पे तबस्सुम को सजाने वाले। तुम क्या सिखाओगे मुझे प्यार करने का सलीका? मैंने माँ के एक हाथ से थप्पड़ तो दूसरे हाथ से रोटी खाई है। जब हमें बोलना नहीं आता था तो माँ समझ जाती थी। आज हम हर बात पर कहते हैं माँ तू नहीं समझेगी। मैं जो कुछ भी हूं या होने की आशा रखता हूं उसका श्रेय सिर्फ मेरी माँ को जाता है।